हेलो गाइस, वंस अगेन वेलकम विद कनेक्ट विद जीजा एंड साला ब्लॉग। आज हम निकले एक और नए सफ़र के लिए। अभी मैं जौनपुर में, जैसे आप मेरे एक साले का हाल देख रहे हैं, कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड है। तो अभी हम हैं जौनपुर में और हम जा रहे हैं कालीन भैया के क्षेत्र में मिर्ज़ापुर, उनसे मिलने। तो आज हमारे दो और साले मुझे मेरी मारने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। सनी और ईशू भैया हैं, आ जाइए, इधर आ जाइए। जो मिर्जापुर पे ऑलरेडी कब्जा कर चुके हैं। रास्ते भर मारते हुए जाएंगे दो और। आज मैं बुरी तरह फंसा हूँ इनके बीच। भाई थोड़ा सही से लाइट कम आ रही है, तो हम जैसे जैसे चलते, भाई ये बगतौली रास्ते में भी हो सकती है। हम निकलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं अपने सफ़र के बारे में। आप लोग भी अगर कुछ बोलना चाहिए बोल दीजिए। काशीपुर वाले बाबा की जय, काशीपुर वाले बाबा की जय। इनका जयकारा रास्ते भर नहीं खत्म होगा, तो हम आपको लड्डू की खपत बढ़ गई है, सारी लड्डू लाना पड़ेगा। सारी अपनी जितनी भी बकचोदियाँ और रास्ते में आपको लड्डू खपत दिखाते बढ़ गई जाएंगे। है। अरे भाई चलो, अब चाबी कहाँ है? चाबी कहाँ है? अबे चाबी कहाँ है? आ लिए हो क्या अंदर? अबे चाबी कहाँ है? चलो ठीक है गाइस, आपको चलते निकलते सब आपको दिखाते हैं। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। भैया गर्मी लग रही है यार, कोई पानी है क्या? देखो गाड़ी में। भाई पानी है? भाई पानी तो नहीं है। बहुत तेज यार प्यास लगी है। बहुत प्यास लग रही है यार, पानी चाहिए था। कैसे मिलेगा? हाँ, कोई एक जन लेके आओ। हाँ यार, पानी की प्यास लग रही है यार, कोई पानी नहीं लेकर, पानी लेकर चलो भाई जल्दी पानी लेकर आते हैं यार। रुक जाओ, जो है प्यास बहुत जोरों की लगी है। भाई पानी का काम केवल पानी ही कर सकता है, मतलब और किसी चीज से तो प्यास बुझती नहीं। आपको क्या लगा? बाकी आपको क्या लगता है? सही बात, जो लगता है सही लगता है, आगे जो लगता है सही लगता है, ज्यादा ना लगे। अकेले अकेले मजे नहीं लेने दूंगा, मुझे भी चाहिए। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। अबे तब से बोल बोल के कहाँ लेके चले आए सनी? याद नहीं है। पता है मिर्जापुर का रास्ता कहाँ है? रुकिए बता रहे हैं। ये देखो कालीन भैया को फोन करना पड़ेगा क्या? तब से बता रहे पहुँच रहे तब से पता नहीं कहाँ लंदन पहुँचा देंगे। अबे कैसे मिर्जापुर का विधायक बनोगे बे तुम? आगे बोर्ड लगा हुआ है। कैसे आदमी हो बे? कई घंटे में पहुँचाओगे तुम? कितना घुमा रहा है? आगे बोर्ड है, वो देखो, तब से घर बता रहा आगे बोर्ड है पता नहीं कहाँ है। कानपुर, दुर्गागंज, प्रयागराज। अब चला जाए आगे भी भैया, रास्ते में उड़ते रह जाएंगे। भाई आगे अब मेरा एक और साला मिलने वाला है। अरे तो है कहाँ? अरे उसी को तो ढूंढ रहे हैं। किधर था यार? उसने लोकेशन शेयर की थी। अरे इधर ही। कहाँ है? नहीं देखते हैं। वो लग रहा, वो है वो लंगूर तो नहीं है जो खड़ा वो है? वही लंगूर है। ये खड़ा, ये यही पे है। अलग 3 साले कम थे, जो चौथा आगे ये आ गया, ये खड़ा, ये इतनी देर से पता नहीं कौन सी लोकेशन शेयर कर रहा है। देखो गाड़ी के सामने ही आके खड़ा हो गया। ये देखो, ये साला गैंग आ गई, पूरी साला गैंग है ये आ गया। अबे कहाँ थे इतनी देर से यार? तब से भाई साहब मैं तो यहीं खड़ा हूँ, आप लोग ले अभी आ रहे हो। ये देख लो, धूप में जल जल के स्किन काली पड़ गई है। अरे बाप रे, देखो जरा कब से यहाँ पे हम लोग पता नहीं कौन सी लोकेशन शेयर कर रहा था। शकल भी पता नहीं, सोच रहा हूँ कौन सी शकल कॉलेज में लेके जाऊंगा मैं। कुछ करिए आप। जीजा जी से पूछो। अरे जीजा जी क्या बताए, जीजा जी गाँव तो में हम फंस गए चारों साले के बीच में। कह रहे हो रजिया गुंडों में फंस गई। मैं तो समझ नहीं आ रहा क्या करूँगा। फिर चलते हैं हम आगे और फिर करेंगे फन, और आज होगा इतना फन कि मजा ही आ जाएगा। बूम बूम ब्लॉग बूम बूम ब्लॉग और मजा आएगा। फिर चलते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं।
हाय गाइस, हम पहुंच चुके हैं मिर्ज़ापुर कालीन भैया के क्षेत्र में और यहाँ पर हम आए हैं आज विंडम फॉल में। और वैसे एक बात और है, आए तो बहुत तो लोग होंगे और फुटेज तो सभी ने दिखाई होगी कि कैसी जगह है, क्या नहीं है, बट हम कुछ यूनिक दिखाने की ही कोशिश करेंगे इस छोटे से कैमरे में स्पेशल आपको। और है तो जगह किसकी आप ये जान ही रहे हो, और बेहतरीन प्लेस है, नो चार्जेस, घर से कुछ ले देकर आओ, एकदम मस्त है, बढ़िया जगह है, मज़ा आ जाएगा। ऑसम प्लेस। जैसे कि आप पीछे देख रहे हैं पार्किंग प्लेस है। अगर आप अंदर आते हैं तो हाँ। आपको 100 रुपीज़ पे करने पड़ेंगे फॉर पार्किंग। हाँ, अदरवाइज अगर आप गेट के बाहर रहते हैं जो 400 मीटर दूर पे है, वहाँ पर आपको 50 रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। हाँ, और वैसे अंदर आएंगे तो अंदर आप यहाँ गाड़ी पार्क कर देंगे और इसी के जस्ट पीछे का फुटेज जब हम आपको इस कैमरे के वीडियो के बाद दिखाएंगे तो वहाँ वहीं पे जाना है, मतलब यहाँ से 50 मीटर की दूरी है, तो आप गाड़ी अभी यहाँ तक आ सकती है। मेरे कुछ साले बिछड़ गए हैं जो आगे पहले चले गए, उनको मैं पहले लेके आगे चल के लेता हूँ उनकी, तो आपको दिखाते हैं। और आपको आगे हर मस्ती- कॉमेडी के पल हमने दिखाए और आगे और कॉमेडी के पल दिखाएंगे कि मज़ा आ जाएगा आपको। आप भी कहोगे कि जीजा साला गए तो हम भी होकर आ जाएं एक बार घूम के, और आपको ही मज़ा आ जाएगा। सही है गलत? चलिए आपको दिखाते हैं आगे फिर क्या हमारा मस्ती होती है। चलिए चलते हैं, रुके क्यों हो, आ जाओ। भाई जैसे मैंने आपको पहले वहाँ बताया, क्योंकि हमारे बाकी साले खो गए, पता नहीं किस चक्कर में, साले लड़की के चक्कर में कहीं भाग गए हैं। उनको ढूंढ लड़की का चक्कर बाबू भैया, लड़की का चक्कर बिल्कुल सही नहीं है, लड़की का चक्कर। फिर आगे देखते ये हैं। इनको दिखाओ साले यहाँ। ये देखिए, ये भाई यहाँ क्या कर रहे हो? ये देख। ढूंढ रहा हूँ मैं। हाय गाइस, आई एम आगे बोलो मैं शैम्पू बेच रहा हूँ, मैं आगे ले लो। आफ्टर अपनी जर्नी पहुंच चुके हैं, अब हम आगे चलते हैं और आगे इतना फन होगा, इतनी मस्ती होगी, मजा आ जाएगा। फिर गाइस देखिए, जैसे हम आ रहे हैं नीचे बढ़ रहे हैं, हमारे कुछ फ्रेंड इधर मिले हुए हैं, तो इनसे हम पूछते, क्योंकि अभी हमें नीचे जाना है, तो इनसे हम थोड़ा एक्सपीरियंस ले लेते हैं कि भाई नीचे क्या है, मज़ा आने वाला है कि हम लोग जाएँ कि ना जाएँ। या थोड़ा बोल दीजिए, मज़ा आएगा कि नहीं हम लोग? अरे बहुत मजा आएगा, नीचे नहाए भी, ठंडा पानी एकदम ठंडा यार पानी तो गंदा दिख रहा है। अरे गंदा नहीं, बाहर जाके देखिए, गंदा लग रहा है, हाँ यार, पता नहीं, देख वो रहा नीचे थोड़ा सा अच्छा एक बात बताओ, अगर डूब गए तो इसकी वैकेंसी है? नहीं, कुछ नहीं है, सब्सिडी मिलेगा? नहीं मिलेगा, अरे नहीं है। तो जाए फिर जाए, मस्ती भैया को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब लोग हम भी सब्सक्राइब करने जा रहे हैं। चले फिर। देखिए हमारे फ्रेंड्स बोल रहे हैं भाई कि ये उनको चैनल को सब्सक्राइब किया जाए, ठीक है? चले फिर, चला जाए फिर। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
गाइस आपने देखा, हमने बहुत एंजॉय किया यहाँ पर और बहुत मस्त आया यहाँ पे, जो हमें सनबाथ भी मिला साथ में। अरे भाई बोलने तो दो। हाँ, तो बाकी ये सब भी हैं जो अपने मेरे साले, आप तो जान ही रहे होंगे। ये एक तो और ये हमारे पीछे ही पड़ा है। बाकी हमारे ये 3 साले, आज 4 साले मिल गए हैं और ये अपना एक्सपीरियंस बताएं, क्योंकि आज मुझे ये बोलने नहीं देंगे। तो ये आज अपना, अरे आज ये बोलेंगे, ये भाई यहाँ पे घूमने आओ आप लोग, बहुत मजा आने वाला। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना कि यहाँ पे स्लिप बहुत होते हैं लोग। मैं भी स्लिप 2 बार हो चुका हूँ, मेरे हाथों में आज चोट इनको लग गर्म चुकी है। पट्टी की जरूरत तो पड़ेगी। एक चीज का ध्यान रखना है कि चोट यहाँ लगी पे है। बहुत केयरफुल्ली आपको चलना है, नहीं तो आप पक्का गिरोगे और चोट जरूर और लगेगी। ये दूसरे भाई और बोलेंगे। दूसरी चीज, आप ऐसे मत आइएगा भाई साहब। कैसे मुर्गा आइएगा? लेके आइएगा और मुर्गा बनाने के सामान लेके आइएगा। मुर्गा क्यों खाएंगे वो भी लेके आइएगा, बोल और नहीं मुर्गा सकते हम। पचाने का भी सामान लेके आइए। हाँ, सब चीज़ और लेकर मैं आइए। आप लोग से बस ये कहना चाहता हूँ कि जो मजा हम लोग ने लिया वो मजा आप भी लीजिए। आइए आइए, come and ओके। enjoy the journey। आफ्टर ऑल हमारी जर्नी अब खत्म हुई, हमें जाने का समय हुआ, सूर्यास्त हो गया, अब छतरी के मस्त होने का समय आ गया। और मैं आप लोगों को एक जगह दिखाना चाहता हूँ कि जहाँ पे मुर्गा आप बना सकते हो। ये आप जगह देख रहे हो पूरा, ये सारे पूरा कोपचे मुर्गा हैं। बना। ये आपको छुपने के सारे कांड करने की जगह है। जो कांड करना चाहो आप कर सकते हो, कोई रोकने वाला अब हम आप कनेक्ट विद जीजन साला को बाकी आप सबको सब्सक्राइब पता करिए, ही है, लाइक इसको करिए। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और सब्सिडी जरूर दिलाइए। इसको जरूर जरूरत है।